अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है थर और जो मेरी आज की वीडियो है वो लव बर्ड्स की प्रोग्रेस दिखा रहा हूँ। अच्छा, लव बर्ड्स के अंदर लुटिनो, फिशर, एल्बिनो, ब्लैक मार्क्स, ये सारी चीज़ें जो हैं वो लव बर्ड्स की वैरायटियाँ होती हैं। रिंग बर्ड्स, लव बर्ड्स सारी एक ही कलर होते हैं, चेरी वगैरह ये सब इसकी म्यूटेशंस होती हैं और इन सब का जो है वो ब्रीडिंग सीजन स्टार्ट हो चुका है। यहाँ पर मैं कुछ प्रोग्रेस दिखाऊंगा कि इन्होंने जो है वो अगस्त के शुरू में जो है वो बॉक्स लगा दिए थे और माशाल्लाह से अब अंडे आना शुरू हो गए हैं और काफ़ी सारी मादियाँ जो हैं वो बिल्कुल रेडी टू ब्रीड हो गई हैं। मतलब कि इनकी वैन में जो है वो अंडे आ चुके हैं। 3-4 दिन में ले कर देंगे। सब ने बॉक्स पकड़ लिए हैं, नेस्टिंग सेट कर लिए। अच्छा, यहाँ पर कुछ चीज़ें जो है वो थोड़ी सी मुझे अपने उससे डिफरेंस मिली हैं और अच्छा इनका भी अच्छा है सिस्टम बना हुआ है एक अच्छा। मैं आपको यहाँ दिखाता हूँ कि ये इस वक्त फीड में जो है वो मिक्स फीड दे रहे हैं और बाजरे की क्वांटिटी कम है, मोटी चने की क्वांटिटी थोड़ी सी ज़्यादा है और इससे जो है वो बर्ड्स की हेल्थ अच्छी रहती है, बच्चे अच्छे पलते हैं और अच्छी जो है वो प्रोग्रेस रहती है। ठीक है जनाब, यहाँ लुटिनो लगे हुए ऊपर, यहाँ बॉक्स में गए हुए सारे पेयर। अच्छा जी, यहाँ से दिखाना शुरू करते हैं कि माशाल्लाह से कुछ पेयर यहाँ पर मैंने देख रहा था कि ब्रीड स्टार्ट कर दिए। लुटिनो के पेयर हैं, कुछ ब्लू हैं इनके पास। दो अंडे दिए मैं इसमें और अभी से शुरू किए हैं। यहाँ पर पेयर बॉक्स के अंदर है पूरा, लेकिन इसकी नेस्टिंग ऐसी हुई है कि इसके अंडे जो है नज़र नहीं आएंगे। पीछे की तरफ है, उसके तो बच्चे निकलने वाले हो गए। ये तो बिल्कुल रेडी हो गए। फर्टाइल्स एग्स हैं माशाल्लाह से चारों के चारों और ये बच्चे ही आई थिंक इसमें निकलने में 3 से 4 दिन में जो है वो बच्चे निकल जाएंगे क्योंकि ब्लैक शेड के ऊपर जो है वो टैक्स चले गए हैं। जब ब्लैक शेड में चले जाते हैं तो मैं बंद कर यहाँ पर भी माशाल्लाह से जोड़े अंदर है। पूरा जोड़ा बाहर निकल गया ब्लू का। एक अंडा दिया हुआ नहीं है, जोड़ा अंदर है, मादी बिल्कुल अंडों पे है। अच्छा, आपने घास डाली वैसे इसमें अंडे दबते नहीं है घास में? हाँ? आपने घास डाली हुई, घास में अंडे दबते नहीं है? बच्चे नहीं मरते नहीं मरते। नहीं। अच्छा, ये नेस्टिंग उन्होंने सेट कर ली है खुद, ये देख रहे होंगे इस तरह से इन्होंने बना ली है खुद ही जाके। सर घास आपने खुद डाली है? थोड़ी खुद डाली है, खुद लेके गए। अच्छा, आपने थोड़ी खुद डाली है और बकाया ये खुद लेके गए? ये पड़ी हुई नहीं, ये खुद ले गए। अच्छा, आपने ऐसे घास डाली हुई, ये लूसन वगैरह भी सब ले जाते हैं? ये फिशर तो लूसन सारा ले जाता है। ठीक है जनाब, यहाँ पर तकरीबन जो है वो जोड़े सेट हो चुके हैं। इसने तो नेस्टिंग पीछे की तरफ बनाई हुई है। इसका जो यहाँ से आपको नज़र आएगा अंदर की तरफ से नेस्टिंग बना के इसमें ब्रीड करी हुई होगी। मादी की बिल्कुल वो है, लोडेड है। अच्छा, समंदरी झाग इन्होंने लगाया हुआ है, पूरा जोड़ा बाहर आ गया है। अभी बारिश होने की वजह से टाइम नहीं मिला, नहीं तो ज़्यादा खत्म से लगाता। ठीक है जनाब, ये मैक्सिमम पेयर जो है वो बिल्कुल सेट हो गए। अच्छा, इनकी एक चीज़ में यहाँ पर अच्छी लगी और कुछ डिफरेंस है। सर सॉफ्ट फूड में आप क्या दे रहे हैं? सॉफ्ट फूड में मैं इनको गंदम, काले चने और वाइट मकई भिगो के 24 घंटे के बाद। तो वाइट मकई सर किस तरह की, जो खुली हुई मिलती है? खुली हुई दाने वाले के पास ही मिलती है, उनको कोई वाइट मकई दे दें। वाइट मकई लेने के बाद उसको 24 घंटे गंदम को, काले चने को और वाइट मकई को भिगो दें। उसको सुबह 24 घंटे के बाद अच्छी तरह धो धा के साफ़ करके, तो कोई स्मेल आ रही हो तो अच्छी तरह 2-3 पानी धो लें। उसको धोने के बाद फिर इसको जो है डालें तो फ़ौरन खा जाते हैं। तकरीबन तमाम कटोरी में इनकी सॉफ्ट फूड ख़त्म हो चुकी है। अच्छा, इन्होंने 3 बर्तन लगाए हैं, एक सॉफ्ट फूड का, एक दाने का और एक ये पानी का। माशाल्लाह से अच्छा सॉफ्ट फूड इन्होंने सही चल रहा है और हर बर्ड्स के अंदर जो है वो, चाहे वो लव बर्ड्स हों या कॉकटेल हों, सब के अंदर जो है ये सॉफ्ट फूड लगा हुआ है। अच्छा, विटामिन सर कुछ दे रहे हैं आप? विटामिन परमासोल। ठीक है जनाब, परमासोल ये चला रहे हैं। हफ्ते में एक दफ़ा दे रहे हैं। उसकी वजह 2 दफ़ा क्यों नहीं? 2 दफ़ा नहीं दे रहे, अभी टाइम नहीं मिला। अभी ब्रीडिंग पे आएंगे तो 2 दफ़ा कर दूँगा। ठीक है, अभी 2 दफ़ा कर देंगे। इन्होंने 1 दफ़ा चला रहे हैं। यहाँ पर भी तकरीबन सब ने जो है वो नेस्टिंग बना ली है, सब बॉक्स में है। ठीक है जनाब, ये सारे पेयर हैं। यहाँ से आप देख रहे होंगे एक अच्छा साफ़ सुथरा रखा हुआ है। चीज़ जितनी साफ़ होगी उतना अच्छा आपको रिज़ल्ट मिलेगा। पीछे की तरफ इसमें नेस्टिंग करी हुई है।
इसके अलावा उन्होंने मज़ीद और जोड़े डाले हुए हैं। ओके व्यूअर्स, यहाँ पर कुछ इनके पास कॉकटेल हैं, सेट पेयर हैं, ब्रीडर पेयर हैं। लास्ट टाइम कुछ बेच दिए थे, कुछ बच गए थे, और कुछ इनके पास जो पट्टे थे वो ब्रीड पे आ गए थे, उन्होंने ब्रीड पे डाल दिए। तो ये भी कुछ ब्रीडिंग पेयर हैं। ये जो है अपना कॉकटेल और लवबर्ड्स जो मैंने आपको दिखाया, ये सब सेल आउट करना चाह रहे हैं, और कुछ सेल आउट हो चुके हैं। और माशाल्लाह से इसमें पेयर ने अंडे दिए हुए हैं, किसी के बच्चे हैं। लवबर्ड्स में अंडे आपको देख लिए बच्चे हैं। इनो का जोड़े भी हैं। सर इनो के जोड़े कितने हैं आपके पास? 4 जोड़े हैं, और चारों ब्रीडर हैं। और ये पल के हैं, कुछ गिरे के साथ लगाए हुए हैं, कुछ क्रीम के साथ लगाए हुए हैं। ओके, ये इनो का भी बच्चा बाहर आया हुआ है, और दूसरे इनो ने अंडे दिए हुए हैं, और एक इधर भी इनो का बच्चा एक निकला हुआ। ओके, ये बच्चा भी निकला हुआ एक। अच्छा, ये जोड़ा तो चारकोल का है। इनो है। अच्छा, ये चारकोल है और इनो बच्चे निकालता है। ठीक है जनाब। इसके अलावा नीचे पल हैं, इसने ये बच्चे निकाला हुआ है, इसने ये बच्चे निकाले हुए हैं। तकरीबन सारे पेयर हैं, उन्होंने बच्चे निकाले हुए हैं। किसी ने 1, किसी ने 2, किसी ने 3। ठीक है जनाब, इसके 2 बच्चे निकले हुए हैं। जोड़ा अंदर चले गए, दोबारा उसने अंडे आई थिंक दे दिए हैं। ये इस जोड़े ने सर क्या किया हुआ है? इन्होंने रेडाई बच्चे इनके निकले थे, अलग कर बच्चे इसके अलग कर दिए हैं। और यहाँ पर कुछ काफ़ी सारे इनके पास पेयर हैं। 2 बच्चे माशाल्लाह से बड़े हो गए हैं, और एक अंडा भी है। ठीक है जनाब। और यहाँ पर भी ब्रीड तकरीबन कितने पेयर हैं सर आपके पास कॉकटेल के? 31 के 31 ब्रीडिंग पेयर हैं। 31 में 21 ब्रीडिंग पेयर। 21 ब्रीडिंग पेयर हैं, और बकाया बाकी जो है ये बच्चे हैं अभी इसमें डाले हैं। अच्छा, ये अलग हैं, सही। अच्छा, जो बॉक्स में लगे हैं वो ब्रीडर हैं, ये बच्चा आया हुआ है। 21 ब्रीडिंग पेयर हैं। और कितने साल से ब्रीड कर रहे हैं आपके पास? ये दूसरा क्लच चल रहा है। दूसरा क्लच चल रहा है। इसके नीचे भी देखो बैठ। ये इनो है, इसका भी ये बच्चा निकला हुआ है। इसका ये बच्चा निकला हुआ है, इसका अंदर होगा इसका बच्चा। चलें चेक कर लेते हैं। ठीक है जनाब। अच्छा, अभी जो लास्ट टाइम बारिश हुई है इसमें बहुत ज़्यादा ख़राब हुई हैं चीज़ें। ये भी ब्रीडिंग पेयर है। ये भी ब्रीडिंग पेयर है। इसने अभी अंडे या बच्चे होंगे या अंडे होंगे। इसमें नहीं, अभी बच्चे नहीं है। सफाई कर दी होगी, मर गया होगा। बारिश की वजह से नुकसान हुआ है। बारिश की वजह से नुकसान हुआ है। ठीक है जनाब। बकाया जिन दोस्तों को लेना हो, कॉकटेल भी इनके पास ब्रीडिंग पेयर सारे सेल आउट के हैं। लवबर्ड सारे इनके पास हैं, फिशर हैं, और कॉकटेल में इनो है, चारकोल हैं, और पल हैं। ये सारे के सारे जो हैं वो ब्रीडिंग पेयर हैं, ये बेचने वाले हैं। और कुछ जो है वो अच्छा, बहुत अच्छा साफ़ सुथरा सेटअप रखा हुआ है। ये सारे फिशर सारे सेल आउट के हैं, और ये सारे कॉकटेल सेल आउट के हैं। इन्हीं के बच्चे हैं ये सारे इन्हीं के बच्चे निकले हुए हैं। ये फर्स्ट क्लच के हैं, और ये सारे रेडी टू ब्रीड हो चुके हैं, बिल्कुल ब्रीड के लिए रेडी हैं ये सारे। और जिन दोस्तों को लेना हो, सर केज वगैरह भी सेल आउट करने या नहीं? केज नहीं करने, केज सेल आउट नहीं करने। उसकी वजह रिंग नेक डालने आपने? अच्छा, इन्होंने रिंग नेक और अलेक्जेंडर का सेटअप बनाना है, और गिरे पैरेट के यहाँ पर ये जाना चाह रहे हैं। बकाया लवबर्ड्स वगैरह ये सारी म्यूटेशन जो है वो ख़त्म कर देंगे, डब रखेंगे, और इनो वगैरह ये सारी चीज़ें ख़त्म कर रहे हैं। सबके अंदर माशाल्लाह से बच्चे थे। लास्ट टाइम मैंने दिखाया था, कुछ पेयर उन्होंने लास्ट टाइम बेच दिए थे, और कुछ पेयर अभी इनके बाकी हैं। जैसे कि ये खाना है, ये कॉकटेल रिंग नेक के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। ये सेल आउट के नहीं होगा, ये रिंग नेक के लिए। तकरीबन इनके जो खाने लगे हुए हैं, जितने भी बॉक्स लगे हुए हैं, केजेस लगे हुए हैं, वो सारे रिंग नेक साइज़ के ही हैं। इसमें आराम से जो है वो रिंग नेक रह सकते हैं, और मोटे तार के हैं, ब्रीड भी अच्छी होगी। सारे जो जोड़े हैं सारे सेल आउट के हैं। ठीक है सर। सर अपना कॉन्टैक्ट नंबर दे दीजिएगा सेल आउट के लिए। 0300 236067। कुछ पैरेट हैं सेल आउट के लिए। बहुत ही आउट क्लास चीज़ है ये। तकरीबन सारे ये रेडी टू ब्रीड हैं, फर्स्ट ब्रीड के लिए रेडी हैं। कॉकटेल इसमें एक दाना है, गिरे का दाने कम है, बकाया सारे क्रीम और पल के दाने हैं इसके अंदर। सबकी फ्लाइंग अच्छी फ्लाइंग है, रेडी हैं। एक आध दाना इसमें छोटा होगा, बकाया सारा बिल्कुल रेडी हो गया ब्रीड के लिए।
जिन दोस्तों को लेना हो वो कांटेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा जो है वो फ़िशर में बहुत सारे दोस्त कांटेक्ट कर रहे थे कि फ़िशर चाहिए थे, उस वक्त नहीं थे मेरे पास, तो अभी इनके पास मेरे पास आए हैं ये कुछ फ़िशर के दाने। ये सारे पेयरिंग हुई भी है फ़िशर की। ये तकरीबन जो है वो पेयर लगे होंगे, लेकिन इसको करना पड़ेगा अलग अलग, पता नहीं है कौन सा पेयर किसके साथ लगा हुआ है। सारे पेयर इसके अंदर मिक्स है। कॉलोनी के लिए बाकी में बहुत अच्छी है, जो कॉलोनी चाहते हैं बनाना, तो सबने ये ब्रीड शुरू कर दी है। किसी ने अंडे दिए हैं और कोई जो है वो सेट हो चुका है। काफ़ी सारी मदियाँ जो है वो ब्रीड में। सर कितने पेयर हैं ये? 13 पेयर हैं टोटल। और कंफर्म 13 पेयर है, मतलब मेल फीमेल बराबर है? हाँ बिल्कुल बराबर। ओके, मेल फीमेल बिल्कुल बराबर हैं ये। जिन दोस्तों को लेना हो वो इस हवाले से कांटेक्ट कर सकते हैं। ये सर ब्रीड कर चुके हैं पहले? फर्स्ट सेकंड ब्रीड के ये पेयर हैं आपके? तो ये सेकंड ब्रीड के ये पेयर हैं। फर्स्ट ये ब्रीड कर चुके हैं, एक दफ़ा ये ब्रीड कर चुके हैं और ये सेकंड इनकी ब्रीड है। ठीक है जनाब शब्बीर साहब, इनसे आप कांटेक्ट कर लीजिएगा कॉकटेल के हवाले से। और ये कॉकटेल हैं, लोटिनो हैं, ब्लू हैं, फ़िशर हैं, ये सारी चीज़ें इनके सेल आउट की हैं। जिन दोस्तों को चाहिए वो कांटेक्ट इनसे कर लीजिए।